राधे राधे सभी को। आज मैं बनाने वाली हूँ टिंडे की सब्जी, जो बहुत ही आसानी से और जल्दी बन जाती है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है। सबसे पहले मैंने टिंडे लिए हैं। टिंडे को धोकर छील लिया है। इसके बाद हम छोटे छोटे टुकड़ों में इनको काट लेंगे। इसके बाद मैंने एक प्याज लिया है, जिसको मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। इसके बाद मैंने 2 हरी मिर्च ली हैं, उनको भी मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। और 2 टमाटर लिए हैं, अब उनको भी हम काट लेंगे। इसके बाद अब हम एक कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में 1 चम्मच मैंने तेल डाला है। तेल हमारा जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो फिर हम इसमें 1 चम्मच जीरा डालेंगे। जब जीरा हमारा अच्छे से भुन जाएगा तब फिर हम इसमें प्याज डालेंगे। प्याज को हम अच्छे से फ्राई करेंगे जब तक हमारा प्याज नहीं भुन जाए। इसके बाद हमने कटी हुई 2 हरी मिर्च डाली हैं। जब प्याज हमारे अच्छे से पक जाएगा तो हम टिंडे कटे हुए रखे थे वो डाल देंगे। अब अच्छे से सबको मिक्स कर देंगे। इसके बाद मैंने 1 चम्मच धनिया पाउडर डाला है, 1 चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डाला है, 1 ही चम्मच मैंने हल्दी पाउडर डाला है। और इसको अब अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। इसके बाद 1 चम्मच मैंने गरम मसाला लिया है। और जो मैंने 2 टमाटर काटे हुए थे अब उनको भी हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसके बाद 1 चम्मच मैंने इसमें हींग डाली है। इसके बाद मैंने 1 चम्मच नमक डाला है। नमक आप अपने अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम सबको अच्छे से मिला देंगे और इसके बाद पकने के लिए छोड़ देंगे। ये लो, हमारी सब्जी बनके तैयार है। लेकिन अभी इसमें एक चीज़ की कमी है, वो है कटा हुआ धनिया। अब हम ऊपर से इसमें धनिया डाल देंगे। अगर मेरी टिंडे की सब्जी आपको पसंद आए तो कमेंट, शेयर और लाइक ज़रूर करना।